ये रेपिटस एलएस कफ सिरप है मैक्लियोड्स फार्मास्यूटिकल की तरफ से, जो कि बहुत ही अच्छा ब्रांड है। इसमें 3 कॉम्पोजिशन है, लिवोसॉल्बुटामोल, एम्ब्रोक्सिल और गुआइफेनेसिन। इसकी डोजिंग भी यहाँ दी गई है। 2 से 5 साल तक के बच्चों के लिए 2.5 ml है, 2 से 3 बार दिन में। 6 ईयर के लिए भी, 6 ईयर से 11 ईयर तक के, और 12 ईयर से अबव। ये मैक्लियोड्स फार्मास्यूटिकल कंपनी की है। इसकी MRP है 115, जो कि बहुत ही बेहतर कफ सिरप है। ये टीबी वाले पेशेंट को भी बहुत जल्दी आराम दिलाता है। जितनी भी ज़्यादा खांसी हो, बलगम वाली खांसी खास करके, उसके लिए बहुत ही बेहतरीन कफ सिरप है ये।